شرقت نفسي بنور من فؤادي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم الخير. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز و محترم برادران اسلام، پردانشین خواتین کا میں اسلامک طریقے سے استقبال کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ سبحانہ وتعالی کی سلامتی، رحمت و برکت آپ تمام لوگوں پہ ہوں. تمام تعریفیں لائق و زیبا ہیں اللہ سبحانہ وتعالی اکیلے کے لیے جس نے ہم سب کو پیدا کیا. اللہ وہ ذات ہے جو ہمیں آج زندہ رکھا. اللہ وہ ذات ہے جو ہمیں روزی رزق دیتا ہے، اس کے معاملے کو سدھارتا ہے. اللہ ہی وہ ذات ہے جو ہمیں بیماری میں مبتلا کرتا ہے، اس کو شفا سے تبدیل کرتا ہے. اللہ ہی ہمیں صحت اور تندرستی دیتا ہے، اللہ ہی ان چیزوں سے دور بھی رکھتا ہے. اللہ ہی ہمیں موت دیتا ہے، وہی ہمیں قبروں میں لے جاتا ہے، پھر اللہ ہی ہمیں قبروں سے اٹھاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے جن جن نعمتوں کو ہمارے لیے اس دنیا میں مہیا کیا، ان تمام کے اوپر سوال کرتا ہے، اور جن کو وہ پسند کرتا ہے وہ جنت میں داخل کر دیتا ہے، اور جن سے وہ ناراض ہوتا ہے انہیں جہنم میں پھینک دیتا ہے. اس کے اوپر اللہ کے سامنے سوال کرنے کی طاقت کسی شے میں نہیں. اس اللہ کے لیے تمام حمد و ثنا، بے شمار درود و سلام و خاتم النبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل ہوا، کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس جگہ پہ جمع فرمایا محض اسلام کے تعلیمات کو سیکھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے. جہاں تک آج کا عنوان اس مدعے کے اوپر رکھا گیا، آج جو یوم آزادی کا دن ہے، اس پہ ہندوستان کے ہر ہندوستانی کو چاہیے کہ اس دن کو یاد کریں، اور اس میں ہم اسلام کے پس منظر میں، یہ ایسا نہیں کہ ہم اپنی منمانی کے حساب سے خوشی منائیں، بلکہ اسلام کے پس منظر میں رولنگز اینڈ گائیڈ لائنز آف اسلام کے اندر ہم اس چیز کو کس طرح سے لے سکتے ہیں، کس طرح سے منا سکتے ہیں، اسلام اس میں کیا حکم دیتا ہے، ان تمام کے اوپر قرآن اور حدیث کی روشنی میں بات رکھتا چلوں گا. اور جو عنوان ہے جنگ آزادی، ہندوستان کی جنگ آزادی اور اس میں مسلمانوں کا کردار اسلام کے پس منظر میں، اگرچہ ہم دیکھیں گے تو مسلمانوں کو اس ہندوستان میں پیدا کس نے کیا؟ میرے منمانی سے کیا میں اس دنیا میں، اس ہندوستان میں پیدا ہوا؟ نہیں، اللہ نے چاہا تو میں ہندوستان میں پیدا ہو. اگرچہ اللہ چاہتا تو مجھے سعودی عربیہ میں پیدا کرتا، جہاں پہ اسلام ابھرا تھا، لیکن اللہ نے ہم سب کو کہاں پہ چنا؟ ہندوستان میں پیدا ہونا چنا اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ اس کا منشا اللہ اکیلا جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دھرتی پہ رہنے کے لیے ہمارے روزی رزق کو مہیا کیا، تو اسی لیے ہم یہاں پہ کھیلتے کودتے ہم اپنے زندگی کو گزارتے ہیں. یہ ہماری مرضی کے حساب سے نہیں، بلکہ ہم سب کا مالک خالق اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مرضی سے ہے. تو ہم ہندوستان کے مسلمان ہونے کے ناطے اس ہندوستان کی حفاظت، ہماری دھرتی کی حفاظت، یہ ہماری ذمہ داری بھی ہے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کے حقوق کے بعد انسان کے اور حقوق ہیں جس کے اندر معاملات کا بہت بڑا درجہ ہے. اللہ کے حق کو ادا کرنا سب سے پہلی ہر انسان کا حق ہے. اللہ کے حق کو ادا کرنے کے بعد ہر انسان کے لیے، بالخصوص جو ایمان لانے والے انسان مسلمانوں کے لیے، ان کے روبرو ارد گرد رہنے والے تمام لوگوں کے حق کو ادا کرنا یہ اسلام سکھاتا ہے. اسی پس منظر میں جب ہندوستان میں برٹشرز ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے داخل ہوئے، وہ مہمان بن کے آئے، لیکن ہم سب کے اوپر وہ مہربان بن گئے. جب وہ ہم پہ مہربان بن گئے، ہم سب کو
उनके रहमत से जिंदा रखने की तलब वो जब करे तो जाहिर बात है जब कभी भी जुल्म होता, अल्लाह ताला का फरमान है उस जुल्म का तुम खात्मा करने के लिए अपने पुरजोर ताकत को जो इस्तेमाल करो और जुल्म को खत्म करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन सलिमुल मुस्लिमीन मिन लिसानी व यदैही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 12 से 16 तक जब आप पढ़ेंगे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हर मुसलमान वो होता है जिसके हाथ से, जिसके जबान से दीगर इंसान, मुसलमान नहीं बल्कि इंसान नाराज नहीं होते। तो बेस्ट मुसलमान कौन? जिसके जरिए से दूसरे लोग बेजार नहीं होना, वो सबसे बेहतर मुसलमान बोले, जिसके जबान से भी, जिसके हाथों से जो लोग महफूज रहते हैं, वो लोग के नजदीक वो मुसलमान का मकाम मर्तबा बहुत ज्यादा है, इस्लाम यही सिखाता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब कभी भी तुम इस दुनिया में गलाजत को देखो, गलती को देखो, जुल्म को देखो, तो फौरन उसको अपने हाथ से रोको। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, सही मुस्लिम जिल्द नंबर 1 हदीस नंबर 172 में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन रा मिनकुम मुनकरन फलयुगयिर। जब कभी भी तुम इर्द गिर्द में मुनकर को, गलती को, जुल्म को देखो, तो फौरन मुसलमान होने के नाते मेरे और आपके नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसको अपने हाथों से रोको। वा इन लम यस्तति फबिल लिसानी, अगरचे तुम में इस्तेआत नहीं है तो तुम अपने जबान से रोको। फइन लम यस्तति, अगरचे वो जबान से रोकने की ताकत भी नहीं है, फबिकल्बी, दिल में इसको बुरा जानो। और ये ऐसा करना ईमान का सबसे निचला दर्जा है, और अगरचे ये भी नहीं कर सकेंगे तो जाहिर बात है मुसलमान नहीं। इसी हदीस को मद्देनजर रखते हुए उलेमाए दीन, सुभान अल्लाह, हमारी कोई औकात ही नहीं ऐसे उलेमाए दीन इस जंग आजादी में शिरकत करें जिन्होंने अपनी जानों को इस धरती के लिए, इस जमीन के लिए, इस हिंदुस्तान के लिए अपनी जानों को गंवाए। मुअर्रिख लिखते हैं, तारीख लिखने वाले लिखते हैं, द हिस्टोरियंस आर राइटिंग, दिल्ली से लेकर कराची तक, जब पाकिस्तान में मिला हुआ था, ऐसा कोई झाड़ नहीं रहता जिसके अंदर कोई उलमा लटकाया नहीं गया हो। उलमा की बात हो रही है, उलमा की बात, किसी झाड़ को भी देखते हैं हम, किसी पेड़ पौधे को भी देखते हैं, वहां पे उलमा को लटकाया करते थे, क्योंकि ये मुसलमान थे पहले जो जंगे आजादी को शुरू करे, क्योंकि इनके ऊपर अल्लाह ताला हक फरमाता है कि तुम जुल्म होते हुए देखो तो अपने हाथों से रोको। दीगर इंसान जो हिंदुस्तान के थे, उन लोगों में उतना जज्बा नहीं था। याद रखिए इस चीज को, मैं बार बार दोहराने की इसलिए कोशिश कर रहा हूं क्योंकि ये जंगे आजादी हम मुसलमानों के खून से लिखी गई है। याद रखिए, मुअर्रिख लिखते हैं, हिस्टोरियंस लिखते हैं, कई सारी किताबों में हवाला दे दे के लिखते हैं, ये मुसलमान थे सबसे पहले जो ब्रिटिश के खिलाफ में अपनी आवाज को उठाए, क्योंकि इनका ईमान का तकाजा है कि जहां कहीं भी जुल्म हो तो उन्हें के उन्हें अपने हाथों से रोकने की कोशिश करो। तो हम में से सबसे बेहतर जो जिम्मेदार होते हैं वो आलिम उलमा होते हैं। इस कौम के सबसे ज्यादा जिम्मेदारी आलिम उलमा की होती है, एक मस्जिद के इमाम की होती है, बनिस्बत के मेरे मुकाबले में एक मस्जिद, मेरे मोहल्ले के मस्जिद की इमाम की सबसे ज्यादा जिम्मेदारी होती है। जब कभी भी लोगों को मुतासिर करने का मरहला आया तो वो लोग आगे आते और लोगों को मुतासिर करते, मोटिवेट करते, इंस्पायर करते, ताकि किसी गलती को एकजुट होकर जो है उसकी रद्द करे, उसकी दिफा करे। ये उलमा किया करते थे, इसीलिए मुअर्रिख लिखते हैं तकरीबन 5 लाख मुसलमान पेड़ों पे लटकाए गए। अल्लाह अकबर, किस लिहाज से? क्योंकि इन लोगों ने जिहाद किया, इन लोगों ने क्या किया? जिहाद किया। जिहाद भी सबीलिल्लाह नहीं, जिहाद भी सबीलिल्लाह के अलावा, जब जुल्म होता है तो जुल्म के खिलाफ में जब हम काम करते हैं, कोई जद्दोजहद करते हैं, तो उसको भी जो है जिहाद कहा जाता है इस्लाम में। तो हम मुसलमानों ने, हमारे पुरखों ने, हमारे बाप दादाओं ने जिहाद किया ब्रिटिशर्स के खिलाफ में,
हमारे बाप दादाओं ने। इसीलिए ये जंगे आजादी आज जो हम ट्राइकलर तीन रंगों का एक झंडा एक परचा हम जब उठाते हैं तो याद रखिए ये तीन रंग सिर्फ एक रंग से मनाए गए और वो था खून का रंग। ये जो तीन परचे तीन रंगों वाले जो परचा जो झंडा हम लहराते हैं ये झंडे के तीन कलर पूरे मुसलमानों के एक कलर से बने हुए हैं। याद रखिए वो है ब्लड, वो हमारे खून से बना हुआ हिंदुस्तान की आजादी है। क्योंकि आज हमें इस तरह से बोलने की जरूरत है। हमारे लोग मुसलमानों में और एक जज्बा क्या है, जब ये कोई खिदमत अंजाम देते हैं तो उसका वावेला नहीं मचाते, उसको डकार डकार के लोगों को नहीं बताते। क्योंकि ये जब भी एक काम करते तो अल्लाह की खातिर करते हैं। कोई सदका करता है तो अल्लाह की खातिर करता है, कोई इमदाद करता है कोई मदद करता है तो अल्लाह की खातिर करता है, दूसरों को दिखावा करने के लिए हरगिज नहीं करता। इसीलिए इनकी तारीख को ज्यादातर ये खुद बताते नहीं। हम जब लाल किला बनाए हम मुसलमानों ने तो ये हम ये डंका मार के नहीं बताया कि हम मुसलमान माने हम मुसलमान माने हम मुसलमान माने नहीं बोले। जबकि आज ये नौबत आई कि आज के जनरेशन के मुसलमानों को इसका इल्म नहीं है तो कमबख्ता उठ के क्या कहते हैं, आज के जंगे आजादी में मुसलमानों का कोई योगदान ही नहीं है। तब जाके हम मुसलमानों को फिर से हमारी तारीख को पढ़कर फिर से हमारी तारीख को बताने का जो है एक वक्त आ चुका है। इसीलिए जैसे मेरे आलिम उलमा मेरे दानिश्वर इस दीन के दाई इस दीन के आलिम उलमा जिस तरह से जंगे आजादी में अपनी जानों को गवाए यह समझकर कि अल्लाह जुल्म के खिलाफ उठने के लिए कहता है तो हमारा यह फर्ज बनता कि हमको भी हमारे मुआशरे को जगाएं कि मेरे भाई इस कौम को जब जिंदा किया तो वो मुसलमान थे। ये बताना हमारी जिम्मेदारी। अक्सर हम लेक्चर कुरान हदीस की बातों पे इस्लाम के मामलात के ऊपर देते हैं लेकिन आज का लेक्चर इस्लाम के पस मंजर में मुसलमानों की जिम्मेदारियां अपने रब के खातिर अपने नबी के लिए और इसी तरह से अपने खानदान के लिए अपने धरती के लिए अपने इस हिंदुस्तान देश के लिए अपने वतन के लिए अपने मादरी वतन के लिए कौन से जिम्मेदारियां हैं इसको भी निभाना हमारे फर्ज है। क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह के हक के बाद दूसरा हक बनता है मामला। जब एक मुसलमान कहीं रहता है तो उसके इर्द गिर्द रहने वाले तमाम लोगों के हकों को भी अदा करना है, नहीं करेगा तो वह पकड़ा जाएगा। इसी जिमन में हमारे आलिम उलमा ने हिंदुस्तान को आजादी दिलाने में अपनी जानों को गवाया। ये वो सिराजुद्दौला था जो सबसे पहले ब्रिटिशर्स के खिलाफ में अपनी तलवार को उठाया और वो कौन था, मुसलमान था। सन 1756 और 1757 में एक साल में ब्रिटिशर्स के खिलाफ लगातार झगड़ा शुरू हुआ था। तब तक ब्रिटिशर मेहमान थे लेकिन उसके बाद वो जो है हमारे खिलाफ में जो है काम करना शुरू करे लोगों के ऊपर जुल्म और ज्यादती करना शुरू करे तो उन्होंने सबसे पहले तलवार उठाई सिराजुद्दौला 1756 और 1757 में। फिर सिराजुद्दौला को जो है उनके खुद खास लोगों ने जो है धोखा दिया और सिराजुद्दौला को जो है शहीद कर दिया गया। लेकिन जंग क्या थी हम लोग आप पढ़ने के रहते तेलुगु में प्लासी युद्धम बोल के तो वार ऑफ प्लासी, उसके अंदर झगड़ा कौन कर रहे थे ब्रिटिशर से सबसे पहला, हमें बताने की जरूरत नहीं तारीख गवाह है हम मुसलमान ब्रिटिशर के खिलाफ में लड़े थे। कोई ये नहीं कह सकता कि नहीं मुसलमान ने पहले हिंदू आ करें या क्रिश्चियन आ करें, नहीं ओनली मुस्लिम्स सुभान अल्लाह ओनली मुस्लिम्स खाली मुसलमानों ने जंग आजादी को शुरू किया। और 1757 के बाद दूसरे 1791 में 1790-91 में टीपू सुल्तान जिनके बारे में हमें मैसूर टाइगर मैसूर पुली बोलते हैं हम लोग शेर मैसूर, इन्होंने एक अकेले 100 लोगों को मौत के घाट उतार दिया और खुद भी शहीद हो गए। धोखा किसने दिया, उनके खुद लोगों ने उनके खुद के लोगों ने धोखा दिया। मीर सादिक बोल के एक था जो धोखे से जो है ब्रिटिशर्स को टीपू सुल्तान के खेमे में आने देता है और ये निहत्ते रहते हैं पहला, बाद में अपने तलवार से जो है
100 लोगों को, एक दो नहीं बल्कि 100 लोगों को मौत के घाट उतारते हैं और खुद भी जो है शहीद हो जाते हैं। ये टीपू सुल्तान थे। और आज टीपू सुल्तान का बात सुनते ही चंद लोगों के जिस्म के ऊपर जो है कीड़े मकोड़े फेरना शुरू कर दे। कौन है वो? ये आरएसएस के, ये बजरंग दल के, ये वगैरह वगैरह के जो एंटी सोशल एलिमेंट्स को उजागर करते थे, मुसलमानों के ऊपर कीना रखते, ये लोग टीपू सुल्तान का नाम सुनते हैं इनके रौंदते खड़े हो जाते। क्योंकि टीपू सुल्तान एक मुजाहिद थे और उनसे सिर्फ वही दुश्मन डरते हैं, वही दुश्मन झगड़ते हैं, वही दुश्मन इनके लिए कीना रखते हैं, जैसे कि ब्रिटिशर्स ने रखा था। आज जो चलते हैं तो वो भी ब्रिटिशर के संतान है, वो याद रखिए। ये ब्रिटिशर्स के नाजायज संतान है जो आज भी हिंदुस्तान को बर्बाद करने में तुले हैं। लेकिन फिर भी हम मुसलमानों को अब भी हौसला है, इस जमीन को हमें किस तरह से, इस वतन की हिफाजत किस तरह से करनी, ये हमसे बढ़कर वो खुद नहीं जानते। बहरहाल टीपू सुल्तान थे जो जंगे आजादी को जो है और भड़का दिए थे, जंगे आजादी को और आगे बढ़ाए थे। टीपू सुल्तान के बाद फिर 60 साल तक यही इसी तरह की गुलामी थी, लेकिन बहादुर शाह जफर के गार्डियनशिप में, उनके लीडरशिप में तमाम छोटे छोटे कबीले मिल जाते हैं और 1857 की लड़ी को जो है शुरू करते हैं, द फर्स्ट रिवोल्ट ऑफ सोल्जर्स, मोदटी सिपाही तिरुगुबाटू बोलते तेलुगु में, 1857। उसमें कई सारे लोगों ने अपनी जान गंवाई और कईयों सारों को जो है बाकी बनाकर जो है ले लिया गया ब्रिटिशर्स ने और उनको अंडमान में भेज दिया गया और वहां पे कई सारे ये शहीद हो गए। उनमें से जो जंग के कैदी के नाम से जो जिनको पकड़ा गया, कई सारे अंडमान जेल के अंदर शहीद हो गए और चंद को जो है फिर वापस ले लाया गया, चंद को जो है बम से उड़ा दिया गया, चंद को जो है फायरिंग करके मार दिया गया। आखिर ये मर गए, ये फिल्म नहीं, ये पिक्चर नहीं कि पिक्चर में मार गया दूसरी पिक्चर फिर काट लेके जिंदा हो गया, ऐसा नहीं। जिंदगी एक ही मरतबा ना, एक ही मरतबा जिंदगी, तो वो अपने जान को इस धरती के लिए, इस देश के लिए गवा दिए। वो कौन थे? वो हम मुसलमान के पुरखे थे, याद रखिए, हमारे बाप दादा थे जिन्होंने इस हिंदुस्तान के लिए लड़ा था। बाद में ये और जो है ताकत पकड़ता गया और आखिरकार कई सारे रिवोल्यूशनर्स मुस्लिम्स में से कई सारे लोग, नौजवान भी थे, बच्चे भी थे, बूढ़े भी थे, लेकिन उस सब में सब जो है शहीद हो गए, कई सारे शहीद हो गए। क्योंकि हम लोग ताकत रखना चाहते हैं हमेशा इसको जिंदा करने के लिए, यानी हमारे धरती के लिए, हम जिंदा करने के लिए जो है हमेशा इसके आन को, इसकी इज्जत को बरकरार रखने के लिए हमेशा हम लोगों ने कोशिश की। हमारे जो जनरेशन है अभी, इनको जंगे आजादी का कोई इलम नहीं। अब यूट्यूब में, फेसबुक में और सोशल मीडिया, जितने भी दीगर सोशल मीडिया हैं, उसके अंदर जो है एक बैड प्रोपेगेंडा किया जाता है कि मुसलमानों का कोई योगदान नहीं। तो हमें ऐसे प्रोग्राम के जरिए से उनको बताना चाहते हैं कि ये हिंदुस्तान हमारे बाप दादाओं के खून से रंगी हुई मिट्टी है, ये तब जाके हमें आजादी मिली। तो बहरहाल इस्लाम क्या इसको इजाजत देता है, क्या इसको भी शहादत की तस्लीम करता है? जुल्म के खिलाफ कोई भी अगरचे जंग चलती है, जुल्म के खिलाफ अगरचे वो उस जंग में मारा जाता है और वो ईमान वाला होता है, तो इंशाअल्लाह उसको भी शहादत का दर्जा मिलता है। याद रखिए, नंबर वन, ईमान वाला हो और वो जुल्म करते, जिसके ऊपर जुल्म हुआ वो उस झगड़े को करते हुए इंतकाल हो जाता है तो वो शहीद है। मिसाल के तौर पे किसी घर में चोर दाखिल हो गया, उसकी बीवी थी, बच्चे थे, और बीवी बच्चे की हिफाजत में इसने चोर से लड़ाई की और उस लड़ाई में ये शहीद हो गया, तो ये कौन है? ये शहीद है। आया के अंदर उसके मातहत जितने भी लोग थे उन तमाम के हिफाजत के लिए उसने अपनी जान गंवाई, तो वो शहादत का दर्जा है, याद रखिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हमारे मातहत रहने वालों के हक के लिए अगर कि हम लड़ते हैं और मर भी जाते हैं तो इंशाअल्लाह वो लोग शहादत के दर्जे को पाते हैं। और इसी जिमन में हिंदुस्तान के अंदर कई सारे मुसलमान हैं। मसला पाकिस्तान का 1947 के बाद आया, लेकिन उससे पहले तो ना पाकिस्तान था ना हिंदुस्तान था, बल्कि एक ही एक मुल्क था। बांग्लादेश भी अलग नहीं था, सब मिले हुए थे। उस हालत में
मुसलमानों ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ जंग लड़ी थी और उसके अंदर कई सारे शहीद हो गए, उनके जानों के खातिर, उनके माल के खातिर, उनके उनके आबाव अजदाद के खातिर, उनके बाल बच्चों के खातिर जो लोग जंग करके शहीद हो गए, तो इंशाअल्लाह इनका भी मकाम शहादत का है, इनका भी मकाम शहीद का है। याद रखिए, शहीद के ताल्लुक से कई सारे अहादीस हैं। जो पेट की बीमारी से मर गया वो भी शहीद है बोले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो पानी में डूब कर मर गया वो भी शहीद है बोले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह से कैटेगरीज बताए गए शहीदों के, कैटेगरीज बताए गए। कैंसर, अगर पेट के अंदर कैंसर आके उसकी इंतकाल हो जाती है तो याद रखिए वो भी शहीद ही है, वो भी शहीद है। तो इस तरह से शहादत के कई सारे हैं। अफजल शहादत देखिए, जो लोग अपने घर के लोगों की हिफाजत के लिए जो मर जाते हैं वो शहीद है और अफजल शहीद है। याद रखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सबसे बेहतर पैसा कौन सा? जो पैसा हम अल्लाह के रास्ते में निकालते हैं वो नहीं। अल्लाहु अकबर, ये सुनते ही आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे, अगरचे आप ईमान वाले हैं। जो मैं अल्लाह के नाम में निकालता हूं, इस्लाम कहता है, अल्लाह कहता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जो तुम अल्लाह के राह में जो खर्च करते हैं वो तुम्हारा अफजल पैसा नहीं, बल्कि वो पैसा जो तुम अपने घर के ऊपर खर्च करते हो। सुभान अल्लाह, मतलब घर के ऊपर, अब मेरे मातहत रहने वाले मेरे बीवी मेरे बच्चों के ऊपर अगर मैं पैसा खर्च करता हूं तो याद रखिए वो पैसा मैं अल्लाह के राह में सदका देने वाला पैसे से भी ज्यादा मकाम मरतबा है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उस घर की हिफाजत के लिए, उसके बीवी बच्चों की हिफाजत के लिए, उसके मातहत रहने वालों की हिफाजत के लिए जो जान गंवाते हैं वो अफजल शहादत है। याद रखिए, इस जिमन में आलिम उलमा, मामूली लोग नहीं, आम मुसलमान नहीं, आलिम उलमा, सुभान अल्लाह। और बिलखुसूस अहले हदीस का एक रिवोल्यूशन था उस वक्त, 5 लाख अहले हदीस आलिम उलमा ने अपनी शहादत को दी, अपनी शहादत को दी। और आज हम मुसलमानों की हालत यह है कि तुम्हारा कोई भी इसमें इमदाद नहीं रहे। यू आर द माइग्रेटेड पीपल बोले तो होऊंगा भाई, कहीं कोई सुद्धि बोला उन लोगों से चले गए तो जाता हमें कहा भी। ऐसे हम लोग डिफेंस में आ जाते हैं, देखिए हमें अपने आप को डिफेंस में ले लेते हैं। नहीं, हमें ऐसा नहीं रहना, बल्कि हमें अगर चले कर तो तेरे बाप दादा करे क्या रहे, बोलिए पूछना उसने, वो बाप और दादा मेरे तेरे तेरे नहीं, बोलते दिखाना उसे, उसको उसकी औकात दिखाओ। क्योंकि ये जंग आजादी हम मुसलमानों से शुरू हुई और हम ही से खत्म हुई, ये जंग आजादी हम ही से खत्म हुई। आज तक हम लोग सुभाष चंद्र बोस के बारे में जानते हैं। मैं बताता हूं, क्या सुभाष चंद्र बोस पहले थे जिन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी को कायम किया? नहीं, इट वॉज नॉट सुभाष चंद्र बोस हु एस्टैब्लिश्ड हु ऑर्गेनाइज्ड INA। It was after 1942. सुभाष चंद्र बोस 1942 में आए थे, उससे पहले ही INA कायम हुआ, इंडियन नेशनल आर्मी उससे पहले कायम हुआ। किसने कायम किए? मोहम्मद अकरम और मोहन सिंह। सुभान अल्लाह, मोहन सिंह और मोहम्मद अकरम, इन दोनों ने मिलकर एक आर्मी को कायम किया। उसके बाद इसको डिसॉल्व किया गया, मतलब इसको छोड़ दिया गया। उस वक्त आबिद हसन साफरानी सुभाष चंद्र बोस को जो है ढूंढ कर लाने की कोशिश में थे। क्या बोल के? इसको संभालना जरूरी है, तो इससे बेहतर कौन हो सकता? सुभाष चंद्र बोस हो सकता। तो सुभाष चंद्र बोस को जो है रिक्वेस्ट करें कि इसको संभालो, वैसे भी आप अच्छे रिवोल्यूशनिस्ट हैं तो आपको इस आर्मी को संभालना चाहिए। फिर उस आर्मी को रीएस्टैब्लिश किया गया, लेकिन कायम किसने किया? सुभाष चंद्र बोस ने नहीं, तो उसमें मोहम्मद अकरम का कहीं कितना ही बड़ा योगदान था। बाद में जब सुभाष चंद्र बोस का इंतकाल हो गया तो उसको संभालने वाले एक मुसलमान थे। तो इसी तरह से शाहनवाज हुसैन, जनरल शाहनवाज हुसैन के बारे में आप जान के रहे थे। जनरल शाहनवाज हुसैन सबसे होनहार सिपे सालार थे इंडियन नेशनल आर्मी के। बाद में इन्होंने इसको आगे बढ़ाया जंग आजादी तक, बाद में जो है इनको एक अच्छा रुतबा इंडियन आर्मी में जो है दिया गया। तो इस तरह से कई सारे मुसलमानों ने जंग आजादी में अपनी कुर्बानियां दिए थे। और मैं आपको एक शहीद के बारे में बताना चाहूंगा जिनका नाम अशफाकुल्ला खान, शहीद आजम जिनको बुलाते। क्या थी इनकी उम्र? इन्होंने 1900
में जन्म लिया, 1900 में पैदा हुए और 1927 में इनको जो है सूली पे लटकाया गया। कौन थे ये? शहीद आजम। और इनका नारा क्या था? मैं रहूं ना रहूं मेरा वतन आबाद रहे। ये शहीद आजम अशफाकुल्लाह खान के बारे में है बात। कोई हमें ये बात बताता है कि आज अशफाकुल्लाह खान को सूली पे चढ़ाने के बाद शहीद भगत सिंह ने उनको इंस्पिरेशन लेते हुए इस लड़ाई को जो है आगे बढ़ाया। और क्या कहते थे अशफाकुल्लाह खान? खास करके इस धरती के लिए, इस जमीन के लिए, इस मुल्क की हिफाजत के लिए, इसकी आजादी के लिए अशफाकुल्लाह खान नौजवान छोकरा जिसकी शादी भी नहीं हुई थी उन्होंने अपनी जान गंवाया। कोई समझ सकता है इस बात को? किसके लिए ये लोग लड़े थे? ये उनके लिए नहीं है मेरे भाई, हम लोगों के लिए उन्होंने अपनी जानें गंवाई। कोई आज अशफाकुल्लाह खान के बारे में सुनना पसंद करता है? किसी को मालूम ये बात? नहीं मालूम। हम मुसलमानों को असल नहीं मालूम। तो बाद में जब भगत सिंह का बात आया तो हमेशा हमें पढ़ते भगत सिंह माशाल्लाह, भगत सिंह इज आल्सो वन ऑफ द फ्रीडम फाइटर, वन ऑफ द एक्सट्रीम फ्रीडम फाइटर, माशाल्लाह ही आल्सो सैक्रिफाइड फॉर द सेक ऑफ दिस कंट्री। हम मानते हैं भगत सिंह को, लेकिन भगत सिंह को इंस्पायर करने वाले थे अशफाकुल्लाह खान, इनके बारे में हमें नहीं मालूम। शहीद आजम का लखब जो है इनको दिया गया। इसी तरह से मौलाना अबुल कलाम आजाद, जिनके बारे में हम आखिर में बोलना चाहते हैं, मौलाना अबुल कलाम आजाद वाहिद एक ऐसे मुसलमान आलिम थे जिन्होंने कुरान की तफसीर की। पैदा हुई है वो मक्का में, याद रखिए सऊदी अरेबिया के मक्का में पैदा हुई है, लेकिन उन्होंने इस जमीन के लिए, इस धरती के लिए, इस मुल्क के लिए अपनी पूरी वक्त को जो है सर्व किया, अपने पूरे वक्त को इस मुल्क के लिए सर्व किया। कौन? मौलाना अबुल कलाम आजाद। आज जब हम ट्रिपल आईटी, आईआईटी जो भी एजुकेशन पढ़ाना पसंद करते हैं, हमें से हर एक क्या पसंद करता है, मेरे बेटे को ट्रिपल आईटी में सीट आया तो अच्छा था, ऐसा बोल के पसंद करते हैं। लेकिन इस आईआईटी को शुरू करने वाले मौलाना अबुल कलाम आजाद थे हिंदुस्तान में। वो जानते थे कि व्हाट आर द नीड्स ऑफ द इंडियंस, इंडियन को क्या चाहिए, हिंदुस्तानी को क्या चाहिए, किस तरह का इल्म चाहिए, ये जानते थे। ये मौलाना अबुल कलाम आजाद थे जिन्होंने अपने वक्त को सर्व किया, अपनी जान को जो है, अपने ताकत को जो है इस हिंदुस्तान की आजादी में लगाए। और हम मुसलमान इस इंडिया में बाई चांस नहीं है, हम लोग इस इंडिया में बाई चांस नहीं, अल्लाह ने खुद हमें इस हिंदुस्तान में पैदा किया ताकि हम इस मुल्क में रहें, पल बढ़े, इसी के अंदर हम मर भी जाएं, अल्लाह ताला है चाहता है, ये हमारे चाहने से नहीं हुआ है। तो हम लोग बाई चांस नहीं बल्कि बाई चॉइस का भी एक मौका आया। जब 1947 में बंटवारा हुआ था, उस बंटवारे में कई सारे मुसलमान जो है, कई सारे हिंदू जो है, लड़ाई झगड़ा करके एक दूसरे में आपसी झगड़े की वजह से जो है दो मुल्कों में कायम करे, तो उस वक्त मोहनदास करमचंद गांधी, जिनके बारे में हम मुसलमानों को गलत फहमी है, मोहनदास करमचंद गांधी के बारे में हम मुसलमानों को गलत फहमी है, हम उनको बुरा भला कहते हैं, नहीं, इट वॉज गांधी हु विश द मुस्लिम्स सर्वाइबिलिटी इन इंडिया। मोहनदास करमचंद गांधी मौलाना अबुल कलाम आजाद को कहते हैं, अरे मौलाना, देखिए अल्फाज देखिए, मौलाना, कई सारे, तकरीबन कहा जाता है कि 2 लाख से भी ज्यादा लोग दिल्ली के जामा मस्जिद में जमा थे। क्यों? बंटवारे के वक्त पाकिस्तान जाने के लिए। उस वक्त मोहनदास करमचंद गांधी की एक ख्वाहिश थी कि ऐ मौलाना, तुम जो कुछ करो करो, लेकिन इतना होना कि यहां से कोई भी मुसलमान पाकिस्तान नहीं जाना बल्कि अपने अपने घरों को चले जाना। तुम क्या क्या बोलते हैं, बोलो, इनको रोको। ये थे हिंदू मुस्लिम यूनिटी को जगाने वाले मोहनदास करमचंद गांधी और मौलाना अबुल कलाम आजाद। आज हम लोग बाई चांस नहीं बल्कि बाई चॉइस, याद रखिए, बाई चॉइस वी आर इंडियंस। हमारे कई लंबे वक्फे में हम लोग हिंदुस्तान के थे, बाद में हम लोगों ने इस्लाम को कबूल किया क्योंकि हम लोगों ने अल्लाह में माना, हम लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में माना, फिर हम लोग इस्लाम कबूल किए। इस्लाम कबूल करने के बाद यहां पे हम लोगों ने अपने जो है हक को पहचाना और इसके जंग के लिए तैयार भी हो गए।
तो भाई चॉइस, हमें चॉइस दिया गया था कि इफ यू विश टू गो टू पाकिस्तान, लेकिन हम लोगों ने नहीं गया, क्यों? और उसमें लिखते हैं सैयद नसीर अहमद अपनी किताब में लिखते हैं, जब ये द्विजाति सिद्धांत हम बोल के आया है, ये जो टू कंट्री थ्योरी जब लेके आए, तो उस वक्त टू नेशन थ्योरी को जो है रिजेक्ट करने वाले मुसलमान तेनाली में मीटिंग करे थे। कहां पे? तेनाली हमारे करीब में। और उस मीटिंग में जाने वाले हमारे गांव से भी थे बोल के सैयद नसीर अहमद साहब जो है अपनी किताब में लिखते हैं। चंदोल से भी कई सारे लोग ये द्विजाति सिद्धांत हमको जो है टू नेशन थ्योरी को रिजेक्ट करे थे। क्या कहे के हम लोग नहीं जाने वाले इधर से, हम लोगों को पाकिस्तान नहीं चाहिए बोल के हम लोग जो है डायरेक्ट बोल दिए स्वयं, हम मुसलमान। कौन मुसलमान? चंदोल के मुसलमान माशाल्लाह। और निजामपट्टनम मटलपुड़ी की भी बात आती है कि वहां से भी मुसलमान तेनाली की इस मीटिंग में गए थे और उसको रिजेक्ट करे थे। मोहम्मद अली जिन्ना जब ये प्रपोजल लेके आया, जिन्ना की भी ये कोशिश नहीं थी बल्कि जिन्ना के पीछे इन कमबख्ता जो आरएसएस के आज देशभक्ति को जगाने की कोशिश करते, इन लोगों ने जो है सबसे पहले इस कौम को डिवाइड करना चाहा। बहरहाल उसको हमने रिजेक्ट किया। कौन थे वो? मुसलमान थे, याद रखिए। ये धरती, ये मुल्क हमारे खून से रंगी हुई मिट्टी है, याद रखिए। ये मुल्क की आजादी हमारे खून से रंगी हुई है। हम मुसलमानों को चाहिए कि हमारी इस अहमियत को हम पहचाने। अशफाकुल्लाह खान जिस तरह से अपनी जान को कुर्बान कर दिए, और आज मैं आपको बताना चाहता हूं, जंगे आजादी में थोड़े राइटर्स थे जो अपने राइटिंग्स के हिसाब से जो है मदद करें, खिदमत करें, थोड़े जो है शायर थे जो अपने अशार के हिसाब से, अपने शायरी के जरिए से जो है लोगों को मुतासिर करें जंगे आजादी में शिरकत के लिए। उनमें से मोहम्मद इकबाल को हम लोग जानते हैं। इनके अलावा भी दीगर कई सारे शायर थे जिन्होंने अपने अपने अशार के जरिए से लोगों में जो है हिम्मत भरा। जैसे कि हम लोग जानते हैं, हम सुनते हैं बाज हिंदी पिक्चर में, हिंदी गाने में हम सुनते हैं, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। बड़ा अच्छा दिखता जब ये तलफ़ुस कहा जाता है, अशआर को कहा जाता है, अशआर को तो बहुत अच्छा दिखता, लेकिन ये लिखने वाला कौन था? ये मुसलमान था मेरे भाई। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये भगत सिंह के जबान पे बार बार दोहराया जाता था, लेकिन इसको लिखने वाला कौन था? ये मुसलमान था, याद रखिए। जब हम साइमन गो बैक का जब नारा दिए, तो यूसुफ मेहर अली इन्होंने साइमन गो बैक का नारा दिया। इसी तरह से 1942 में जब फिट इंडिया मूवमेंट जब शुरू हुआ गांधी के लीडरशिप में, तो उसको भी क्विट इंडिया बोल के लफ्ज इस्तेमाल करने वाले वो मुसलमान थे। तो देखिए, हर मूवमेंट जो कभी भी गांधी जी स्टार्ट करें, हर मूवमेंट के पीछे हम मुसलमानों का योगदान, याद रखिए। क्योंकि मुसलमान पीस लविंग पीपल, अमन पसंद लोग हैं, अमन को पसंद करते हैं हम लोग, पीस को पसंद करते हैं। तो हम लोग क्या करें, नॉन वायलेंस मूवमेंट जो मोहनदास करमचंद गांधी शुरू करें, उस मूवमेंट का हिस्सा बने कई सारे मुसलमान। उसमें से ये तमाम लोग, यूसुफ मेहर अली, इसी तरह से जो है फायर ब्रांड के नाम से जो मशहूर और मारूफ भी है, फायर ब्रांड बोलकर जिसको बोलते हैं, मतलब अच्छे गुस्से वाले, ताकत वाले थे, उन्होंने कई सारे बातों को जो लिखा, क्या कहें, इनकलाब जिंदाबाद। ये अक्सर हम देखते रहते, कहीं भी एक पिक्चर बनी, समझो मान लो एक जंगे आजादी की पिक्चर बनी, तो ये नारा जरूर रहता, क्या रहता, इनकलाब जिंदाबाद। तो ये एक मुसलमान का बनाया हुआ नारा है भाई। और इसी तरह से जय हिंद, जय हिंद का नारा किसने बनाया? एक मुसलमान, आबिद हसन सफरानी, जो हमारे तेलुगु के, हमारे तेलुगु राष्ट्रम के हैं, हमारे हैदराबाद के आबिद हसन सफरानी, उन्होंने जय हिंद। आज हर जगह कोई भी एक नेशनल इवेंट खत्म होता तो कौन से लफ्ज से खत्म होता? जय हिंद से खत्म होता। वो जय हिंद का नारा देने वाले हम मुसलमान थे, आबिद हसन सफरानी। सुभाष चंद्र बोस को हम प्यार से नेताजी बुलाते, हमारे पूरे किताबों में एक बार सुभाष चंद्र बोस का नाम लेते, बाकी का पूरा नेताजी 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 लिखते जाते। उनको नेताजी बुलाए तो कौन बुलाए? हम मुसलमान बुलाए। उनको नेतागिरी दिए तो किसने दिया? हम मुसलमानों ने दिया।
तो यहां पे आलिम उल्मा खुद इस जंग आजादी में शिरकत करते हैं, जंग आजादी में आलिम उल्मा शिरकत करते हैं। तो आप बताओ, कभी अगरचे इस हिंदुस्तान के ऊपर किसी दूसरे मुल्क ने जंग छिड़ाया तो उस वक्त कौन लड़ेंगे? सबसे पहले हम मुसलमान लड़ेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम चंदौल से जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान का जब वार हुआ तो चंदौल से शहीद होने वाला था हाजी बाशा, चंदौल का बच्चा था, चंदौल का लड़का था। हमने पाकिस्तान के खिलाफ में, लोग कहते हैं कि हर मुसलमान पाकिस्तान जाता है, बोलते नहीं, बल्कि पाकिस्तान के हड्डियां तोड़ने वाले अगर जो कोई है तो हम में से, हम हिंदुस्तान के मुसलमान है मेरे भाई। हमें कोई दूसरे मुल्क से कोई ना प्यार है ना नफरत है, लेकिन जो वो हमारे मुल्क पर आता है तो हमारी इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी हम मुसलमानों का फर्ज हो जाता है। जिस तरह से हमारे महमूद मदनी, आज हम महमूद असद मदनी को जानते, महमूद असद मदनी कौन है, ये आज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सेक्रेटरी भी है, और इसी तरह से दारुल देवबंद के जो है प्रिंसिपल भी है माशाल्लाह। अरशद मदनी जो प्रिंसिपल रहे थे, उनके बाप हुसैन मदनी वो भी जो है दारुल देवबंद के प्रिंसिपल रहे थे। और आज जो जमायत उलमाए हिंद काम करती है हिंदुस्तान में, इसको एस्टैब्लिश करने वाले थे हजरत हुसैन मदनी। हुसैन मदनी, मदनी आलिम माशाल्लाह, दारुल देवबंद के हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, पूरे इंस्टीट्यूशन के कौन थे वो? मदनी आलिम। क्या कहा उन्होंने? फतवा निकाला, अगरचे कोई मुसलमान ब्रिटिश आर्मी में जाके जमता है तो हराम है, बोले। देखिए, याद रखिए, कौन? हुसैन मदनी। उन्होंने फतवा निकाला कि अगरचे कोई मुसलमान ब्रिटिश आर्मी में जमता है तो वो उसके लिए हराम है, बोले। मैंने बोल रहा हूं, मैं तो कुछ भी नहीं, लेकिन मेरे दानिशमंदी आलिम, मेरे आबाओ अजदाद में से हुसैन मदनी ने, हुसैन अहमद मदनी ने फतवा निकाला कि ब्रिटिशों के खिलाफ में खड़ो, ब्रिटिश के ताइन में नहीं बल्कि ब्रिटिश के खिलाफ में जाओ। तो ये कहने वाले थे अगरचे ब्रिटिश में जमता है तो हराम है, बोले। याद रखिए, हराम, इस्लाम में वो चीज हराम हलाल किसको बोलते हैं? जो अल्लाह पसंद करता है उसको हलाल, जो अल्लाह जिससे नाराज होता है वो हराम। हुसैन अहमद मदनी फतवा निकालते हैं अगरचे कोई मुसलमान ब्रिटिश आर्मी में नौकरी तलब करता है तो वह उसके लिए हराम है, बोले। आज कोई भी आलिम बैंक के जॉब करना हराम है बोल के कोई भी फतवा निकाले नहीं, डर जाते हैं वो बात बोले तो हम आपको क्या रखते हैं कि मुसलमान नहीं की बोले, डर जाते हैं। आज का दौर जो कि बिल्कुल हराम है इस्लाम में, उसके ऊपर फतवा निकालने डर जाते हैं, लेकिन उन्होंने ब्रिटिश आर्मी में अगरचे जमते हैं तो वह हराम है बोल के फतवा निकाले। कितने बड़े मुजाहिद थे, देखिए। अगरचे मान लो, अब आप लोग हमें से थोड़े लोग हैं, अब ये जाबिर आईआरएस फाइम कर करो इस्लाम की बात ना बोलने का, ये हिंदुस्तान का जंग आजादी के बारे में ये क्या हो दीवाने बात है, बाज लोग बोल रहे थे, गुमान करते हैं। मेरी बात छोड़ो, फिर हुसैन मदनी कहीं को करे होंगे जंग आजादी में शिरकत, कहीं को करे होंगे, उन्होंने तो मदनी आलिम ना, मदीना यूनिवर्सिटी से फारिग हुए आलिम, उन्होंने क्यों किया? अरशद मदनी, उन्होंने क्यों किया? समझ लेना बात आप। तो इस्लाम में यह फर्ज है कि इस मुल्क की हिफाजत करे। और मैं एक हदीस बताता हूँ, याद रखिए इस हदीस को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सिलसिला अहदीस सही जिल्द नंबर 4 हदीस नंबर 2045, मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो शख्स एक मुल्क के सरहद पर पहरा देता है एक रात के लिए, याद रखिए इस हदीस को, जो शख्स एक मुल्क के बॉर्डर पे पहरा देता है एक रात के लिए तो उसको कितना सवाब मिलता? एक महीना मुसलसल दिन के रोजे रात के मुसलसल रात की इबादत करने का सवाब दिया जाता है। सुभान अल्लाह, ये इस्लाम है मेरे भाई। इस्लाम सिर्फ आसमानी बातों को नहीं सिखाता या खबर के अंदर की बातों को नहीं बोलता, इस्लाम मामलात को सुधारता, इस्लाम मामलात के बारे में जिक्र करता। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो मुसलमान पहरा देता है अपने मुल्क की हिफाजत के लिए तो एक रात का बदले में उसको एक महीने के नफिल रोजे और एक महीने के पूरे रातों के जो है जगकर इबादत करने का सवाब उसको दिया जाएगा, बोले। इससे बेहतर आपको जो हदीस कौन सी होना, याद रखिए, इस मुल्क की हिफाजत के लिए। तो आपको यहां पे एक शक्ल बनता,
जब ये हदीस मैं हैदराबाद के एक लेक्चर में कोट करा, यूट्यूब में था, तो एक शख्स पूछने लगा, जाबिर भाई ये तो जिहाद के ताल्लुक से ना हदीस, आप क्यों मिसकोट करते हैं, आप मिसकोट कहीं को करे हुए? मैं बोला उसको, मैं मानता हूं कि बात जिहाद का है, इस्लामिक मुल्क की बॉर्डर पे पहरा देने का है। मकसद क्या है इस्लामिक मुल्क का पहरा देने का? मुसलमानों की हिफाजत करना। हिंदुस्तान में आज हिंदुस्तान में अनऑफिशियली मोर देन 30 करोड़ मुस्लिम है, मोर देन 30 करोड़, जो कि पाकिस्तान के मुसलमानों से भी ज्यादा तादाद में है अनऑफिशियली। ऑफिशियली भी लगा लेंगे तो 30 करोड़, ऑफिशियली भी अगर गवर्नमेंट के डेटा के हिसाब से लगाएंगे 144 करोड़ में 30 करोड़ मुसलमान है, गवर्नमेंट डेटा के हिसाब से ले लेंगे, नो प्रॉब्लम, गवर्नमेंट डेटा फॉलो करेंगे, 30 करोड़ मुसलमान, 15% मुस्लिम्स। तो इसमें आप अंदाजा लगाओ 30 करोड़ मुस्लिम्स, आज पाकिस्तान की आबादी कितनी है? सिर्फ 25 करोड़, तो मतलब पाकिस्तान से भी ज्यादा मुसलमान है हिंदुस्तान में। ऐसे मुल्क में जिसमें ज्यादातर मुसलमान अपने जानों को लेके जिंदगी गुजारते हैं, इनकी हिफाजत में पहरा देना भी, ये भी मुजाहिद अपन याद रखिए, जो भी हो मुसलमानों की हिफाजत करना वो जिहाद कहलाता है। हमें डरने की जरूरत नहीं, बिस्कोट करने की असल जरूरत नहीं, क्योंकि मदनी आलिम दारुलूम देवबंद के कई आलिम, माशाल्लाह कई आलिम दारुलूम देवबंद के कई आलिम, कई हनाफी आलिम, कई सलाफी आलिम अपने जानों को गवाए, हर झाड़ को, हर पेड़ पौधे को जो है एक एक आलिम का जो है जिस्म लटकाया करते थे। कौन? ब्रिटिशर्स। किसके लिए कुर्बान हुए भाई वो? इस मुल्क की हिफाजत के लिए, इस मुल्क की हिफाजत के लिए हम मुसलमान अपने जान गवाए। हम सबको ये बात याद रखना चाहिए, और जब कभी भी एक अम्बाख्ता आके बोलते रहते ना तुम्हारा योगदान, नहीं तो उसको हिस्ट्री पढ़ाओ। असल में कल एक फेसबुक में फिरता है, मैं एक आरएसएस का कोई भी फर्द जो जंगे आजादी में शिरकत करा सो कौन, तो फोटो है तो दिखला रहे बोल के एक चक्कर काटता है इसमें फेसबुक में, सही है वो बात। आज जो आरएसएस ये कहती है कि हम सबसे बड़े देशभक्त हैं, उनका कुछ भी योगदान नहीं, और जिनको ये जिस सावरकर को उसका सदर मानते हैं उसने तो ब्रिटिशर को माफीनामा लिखा, क्या बोल के, हम ब्रिटिशर के खिलाफ में हरगिज काम नहीं करेंगे, मुझे अंडमान से छोड़ दो तो मैं आके ब्रिटिशर्स के अंडर में काम करूंगा, हिंदुस्तान के जहां कहीं भी रिवॉल्यूशन है उसको सबको रद्द करूंगा, बोल के माफीनामा लिखा, तब जाके उसे छोड़े और उसको पेंशन भी दिए। हम वो कौम है जो ब्रिटिशर को लात मार के निकाले, और वो कौम है, वो सावरकर वो कौम का है, और उसके चेले चपाटे वो कौम के हैं जिन्होंने ब्रिटिशर्स के तलवे चाटे। आज वो आके हमें सवाल करते हैं, क्या बोलते हैं, मुसलमानों में देशभक्ति नहीं है, बोल के हमारे से सवाल करते हैं, हम लोग तुम्हारे सामने डायनोसॉर्स रहे दीवाने, तुम लगा स्क्विरल्स नाथ के, तुम लगा जो है मकड़िया नाथ के, अगर चे जंगे आजादी का मामला आया तो वी आर डायनोसॉर्स माशाल्लाह। तो हम लोग थे वो जंगे आजादी को शुरू करने वाले, जंगे आजादी को खत्म करना भी हम जैसे लोगों से हुआ था, तुम जैसे नाकाम और नाकार लोगों से नहीं, जो ब्रिटिशर के तलवे चाट के माफीनामा मांग के जो है ब्रिटिशर्स का दिया हुआ पेंशन खा के जिए सो लोग है तुम लोग आज हमें सवाल करते हैं, हरगिज नहीं। इसीलिए इस रिकॉर्ड को जो है हम करना चाहते हैं, जय हिंद का नारा देने वाला मुसलमान था, इनकलाब जिंदाबाद कहने वाला मुसलमान था, क्विट इंडिया मूवमेंट को स्टार्ट करने वाला मुसलमान था, वो नारा देने वाला मुसलमान था, जय हिंद, तो इस तरह के कई सारे अगर हम देखेंगे। और सबसे बेहतर इस हिंदुस्तान के बारे में बड़े प्यारे अंदाज में लिखा गया गीत एक है, क्या है वो, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसके ये गुलसिता हमारा, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। तो ये कहने वाला एक मुसलमान था मेरे भाई अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, को मालूम ही नहीं था कि पाकिस्तान और इंडिया सेपरेट होंगे, बल्कि मालूम ही नहीं था, उन्होंने तो इस हिंदुस्तान के चाक में जो है इस गीत को लिखा, सारे जहां से अच्छा पूरे इस जहां में, इस वर्ल्ड में, इस दुनिया में, तमाम मुमालिक में सबसे बेहतर है मेरा हिंदुस्तान, अल्लामा इकबाल लिखते हैं। अल्लामा इकबाल तौहीद परस्त थे, अल्लामा इकबाल अल्लाह की वहदानियत में बड़ा मानते थे,
अल्लामा इकबाल अल्लाह की वहदानियत को अच्छी तरह से लिखते थे, ऐसे अल्लामा इकबाल ऐसे तौहीद परस्त ये भी लिखते हैं, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा मुल्क लिखते हैं। तो हम लोगों को गुमान नहीं करना, अब वो ये कंटेक्स्ट में आता कि नहीं कि देश प्रेम ये हमारा ईमान का हिस्सा है कि नहीं, कि नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से मदीना को हिजरत करें, फिर वापस 8 हिजरी में जब फते मक्का हुआ, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मक्का को पहुंचकर मेरा वतन मेरा वतन मेरा वतन बोल के तलब करें, कौन? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपको मक्का से बेइंतहा मोहब्बत थी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को, और ये गवाह बनता है हम सब के लिए कि हम सबको अपने मादरी वतन से मोहब्बत रखना चाहिए, और इस वतन के ऊपर अगरचे कोई आंच आए तो उसका खिलाफ भी करना हम मुसलमानों का फर्ज है, याद रखिए। तो हम मुसलमान को कमजोर नहीं रहना बल्कि हमको स्ट्रांग बनना। मैं आपको और से रिपीट करना चाहूंगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब कभी भी दुनिया में जुल्म देखे तो तुम्हें पहले अपने हाथों से रोको बोले। तो हम हमारे बाप दादा जब ये ब्रिटिशर्स का जुल्म देखे तो उन्होंने उनके खिलाफ में जिहाद किया, और जो शहीद हो गए वो इंशाअल्लाह जन्नती इंशाअल्लाह। और इसी तरह से आज भी कई सारे मुसलमान इंडियन आर्मी में काम करते हैं, इंडियन एयरफोर्स में काम करते हैं, इंडियन नेवी में काम करते हैं। तो जहां पे जब कभी भी जरूरत आती है इस हिंदुस्तान की हिफाजत करने के लिए, हम मुसलमान सबसे आगे आएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको इस्लाम पर भरपूर रखे, तौहीद परस्त बनाए, रिसालत को मानने वाले उस पर अमल करने वाले बनाए, और जब कभी भी आए अल्लाह इस हिंदुस्तान के ऊपर कोई आंच आती है तो मौला करीम मुझे इस काबिल बना कि इस मुल्क की हिफाजत मेरे जिम्मे आ जाए। हम मुसलमान इस मुल्क के सबसे बड़े वफादार है। आज मुसलमानों को इस मुल्क से निकालने की लगातार कोशिश हो रही है। हम मुसलमानों को हमारे हिस्ट्री देखो सामने रखना चाहिए, कमबख्ता जो भी हमारे खिलाफ में बगावत करते हैं उनको ये बात बताना चाहिए कि जंगे आज़ादी हिंदुस्तान की जंगे आज़ादी मुसलमानों से लड़ी गई, जंगे आज़ादी के मिडिवल पीरियड भी जो है मुसलमान आगे बढ़ के शहीद हुए। जलियांवाला बाग का एक वाकया था तो उसमें कई सारे मुसलमान भी शहीद हो गए, कई सारे मुसलमान 113 मुसलमानों का जब जिक्र आता है एक मीटिंग के अंदर, कई सारे मुसलमान जो है शहीद हो गए, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने पीठ के ऊपर गोली नहीं खाई। वो आगे जाकर जो है ब्रिटिशर के खिलाफ करते हुए अपने सीने पे जो है बारूद को लिया, गोली को लिया, अपने सीने पे लिया। ये जज्बाती थे मुसलमान माशाल्लाह, ये वो मुसलमान थे जो खुशी खुशी सूली पर चढ़ गए इस देश के लिए। हम मुसलमान थे जो खुशी खुशी बारूद से जो है हमें उड़ा दिया गया, खुशी खुशी हम अपनी जान को इस हिंदुस्तान के लिए गवा दिए। तो हिंदुस्तान हमारी खून से है। और राहत इंदौरी साहब का बड़ा प्यारा शेर है, फरमाते हैं सभी का खून मिला है इस देश की मिट्टी में, सभी का खून मिला है इस देश की मिट्टी में, किसी के बाप का हिंदुस्तान थोड़ी है वो।